आप लोगों को राश के पशू, राश के पेर, राश के लक्षी, राश के गल्चर, राश के गान और राश के फल आप लोगों को गवाएंगे और फिर धिरे धिरे इसको यहां पर आप लोगों को याद हो जाएगा, तो कि ग्रीन संगीन कविता एक ऐसा मार्ध्यम है, जो कि बहुत दिन तक वो याद रखा जाता है, इससे, समझ रहा ना, जैसे हम गाएंगे, उसी तरह से आपको पुराना भी है, जो जो से बात नहीं करिएगा, ठीक, कि ना, राश के पूस्ट पी कमल कहलाता, राश के पूस्ट कमल कहलाता, पीचड में ही वह खिल जाता, पीचड में ही वह खिल जाता, राश के पसूप पाध कहलाता, राश के पसूप पाध कहलाता, राश के पसूप पाध कहलाता, लंबी कूद छलांगी लगाता, लंबी कूद छलांगी लगाता, राश के पेर बरगद कहलाता, राश के पर बरगद कहलाता, राश के पर बरगद कहलाता, बरगद हमको आकसिजन देता, राश के पक्षी देखो मौर, राश के पक्षी देखो मौर, राश के पक्षी देखो मौर, सुंदर पंखावाला मौर, सुंदर पंखावाला मौर, सुंदर पंखावाला मौर, राश के जल चरवा कहलाती, राश के जल चरवा कहलाती, दॉल्फी दे मचली जल में रहती, राश के जल में रहती, राश के गान जन गनमन कहलाता, जिसको गाए बावन सकेंड, राश के खल आम कहलाता, राश के खल आम कहलाता, सबको इसको जाओ सिखाता, राश के पूस्त कमल कहलाता, की चड़ में ही वक खिल जाता, इचर में ही वक खिल जाता, इचर में ही वक खिल जाता.